ಕೂತ್ಕೊಂಡಲ್ಲಿರುವಂತಹೆಲ್ಲರೂ ರಾಮನಾಮ ಸ್ಮರಣೆ ಮಾಡಬೇಕು. ಶ್ರೀರಾಮ್ ಜೈ ರಾಮ್ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ್, ಶ್ರೀರಾಮ್ ಜೈ ರಾಮ್ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ್. ಇನ್ನೂ ಜೋರಾಗಿ ಹಾಡಬಹುದು, ಶ್ರೀರಾಮ್ ಜೈ ರಾಮ್ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ್, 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 ಶ್ರೀರಾಮ್ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ್, ಶ್ರೀರಾಮ್ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ್, ಶ್ರೀರಾಮ್ ಜೈ ರಾಮ್ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ್, ಶ್ರೀರಾಮ್ ಜೈ ರಾಮ್ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ್, ಶ್ರೀರಾಮ್ ಜೈ ರಾಮ್ ಜೈ ಜೈ ರಾಮ್, ರಾಮ ಸ್ಮರಣೆ ಕೊಡು, ರಾಮ ಸೇವೆಯ ಕೊಡು, ಈ ಮೂಲಕ ನಾನು ಕಳಕಳಿಯಿಂದ ಕೇಳ್ಕೊಳ್ತೇನೆ.
विश्वास कलंक विश्वास सामान्य कार्यकर्त मंगलूर सेवक निरंतर मंगलूर ध्वनिया विधानसभा निरंतर मंगलूर अभिवृद्धि विधानसभा क्षेत्र भारतीय जनता पार्टी अभ्यर्थी अभिवृद्धि स्थिति मंगलूर इन शिक्षण अत्यंत हम्मय पक्षवाद भारतीय जनता पक्ष कार्यकर्तरे अभिमानी भारतीय जनता पक्ष बंटवाळ क्षेत्र पक्ष अभ्यर्थिया चुनाव स्पर्धन क्षेत्र हलवर वर्ष तुष्टीकरण राजणगू मतदान मुखातर भारतीय जनता पक्ष मतदान मुखातर बेबल मतदान तमेंगे विनती संख्य प्रधानमंत्री कांग्रेस मुक्त भारत कांग्रेस मुक्त कर्नाटक खंडित संकल्प ना भारतीय जनता पार्टी अमूल्यवाद मतदार मंडल भारतीय जनता पार्टी पूरा अभिमानी मंडल इन दक्षिण कन्नड जिले विधानसभा क्षेत्र अभ्यर्थी हिंदुत्वी संघटने विधानसभा नमस्कार।
मंगलूर उत्तर क्षेत्र अभ्यर्थी डॉक्टर भरत शेट्टी बंद भारत माता सुपुत्र बीजेपी ನಮ್ಮ ಭಾರತೀಯ ಜನತಾ ಪಾರ್ಟಿಯನ್ನು ಗೆಲ್ಲಿಸುವ ಮೂಲಕ ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲೆಯ ಎಲ್ಲ ಮಹಿಳಾ ಮತದಾರ ಬಾಂಧವರು ಸಹಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ಎಲ್ಲ ಮಹಿಳೆಯರ ಮೂಲಕ ನಾನು ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳತಾ ಇದ್ದೇನೆ ಅತ್ಯಧಿಕ ಬಹುಮತದಿಂದ ನಮ್ಮ ಅಭ್ಯರ್ಥಿಯನ್ನು ಗೆಲ್ಲಿಸುವ ಮೂಲಕ ಎಲ್ಲ ಮಹಿಳೆಯರು ಎಲ್ಲ ಮತದಾರ ಬಾಂಧವರು ಸಹಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಮೂಲಕ ವಿನಂತಿಸಿಕೊಳ್ಳತಾ ಇದ್ದೇನೆ ಅವಕಾಶಕ್ಕಾಗಿ ವಂದನೆಗಳು ಇನ್ನೇನು ಕೆಲವೇ ಕ್ಷಣದಲ್ಲಿ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ನಮ್ಮ ನೆಚ್ಚಿನ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿಗಳು ಈ ಸಭಾಂಗಣಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿದ್ದಾರೆ ನೀವೆಲ್ಲ ಅನ್ಕೊಳ್ತಿರಬಹುದು ಯಾಕೆ ನಮ್ಮ ನೆಚ್ಚಿನ ಸಂಸದರು ಮಾತಾಡ್ತಿಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳಿ ನಮ್ಮ ನೆಚ್ಚಿನ ಸಂಸದರ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ನಳಿನ್ ಕುಮಾರ್ ಕಟೀಲ್ ಅವರನ್ನ ಈ ಸಭೆಯನ್ನ ಉದ್ದೇಶಿಸಿ ಮಾತಾಡಬೇಕು ಅಂತ ವಿನಂತಿ ಮಾಡ್ತೇನೆ ಭಾರತ್ ಮಾತಾ ಕೀ ಒಂದೇ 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 ಶ್ರೀರಾಮಚಂದ್ರ ಮಹಾರಾಜ್ ಕೀ ಶ್ರೀರಾಮಚಂದ್ರ ಮಹಾರಾಜ್ ಕೀ ಶ್ರೀರಾಮಚಂದ್ರ ಮಹಾರಾಜ್ ಕೀ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಕೀ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಕೀ ಮೋದಿ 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 ಚುನಾವಣಾ ಪ್ರಚಾರ ಸಭೆಯ ವೇದಿಕೆಯ ಮೇಲೆ ಉಪಸ್ಥಿತರಿರತಕ್ಕಂತ ರಾಷ್ಟ್ರ ರಾಜ್ಯದ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಮುಖರೇ ಮುಂದಿನ ಚುನಾವಣೆಯಲ್ಲಿ ಸವಾಲನ್ನು ಒಡ್ಡಿ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಅನ್ನು ಮನೆಗೆ ಕಳಿಸುವುದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಇಲ್ಲಿಯ ಅಹಂಕಾರಿ ಶಾಸಕರುಗಳನ್ನು ಆಕಾಶಕ್ಕೆ ಕಾಡಿಗೆ ಕಳಿಸುವುದಕ್ಕೆ ಸಿದ್ಧರಾಗಿರತಕ್ಕಂತ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ವೀರ ಸೇನಾನೆ ಅಭ್ಯರ್ಥಿಗಳೇ ಅರಬ್ಬಿ ಸಮುದ್ರವನ್ನು ನಾಚಿಸುವಂತೆ ಕೇಸರಿ ಅಲೆಯ ಮುಖಾಂತರವಾಗಿ ಈ ಮೈದಾನವನ್ನು ಕೇಸರಿ ಪರಿವರ್ತನೆಯನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿ ವಿಧಾನಸಭೆಯೊಳಗೆ ಕೇಸರಿಯನ್ನು ಎತ್ತಿ ಕಟ್ಟುವುದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಬಂದಿರತಕ್ಕಂಥ ಲಕ್ಷ ಲಕ್ಷೋಪಾದಿಯಾಗಿ ಬಂದಿರತಕ್ಕಂಥ ಎಲ್ಲ ಕಾರ್ಯಕರ್ತ ಬಂಧುಗಳೇ ನಿಮಗೆ ಪ್ರಣಾಮಗಳು ಪ್ರಣಾಮಗಳು ಈ ಮೈದಾನವನ್ನು ಕಂಡಾಗ ಕೇಸರಿಯ ಅಲೆ ಎದ್ದಿದೆ ಸುನಾಮಿಯ ಗಾಳಿ ಬೀಸಿದೆ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ನ ಹಡಗು 12ನೇ ತಾರೀಕು ಮುಳುಗಲಿದೆ ಸ್ವಾಮಿ ವಿವೇಕಾನಂದರು 150 ವರ್ಷಗಳ ಹಿಂದೆ ಭಾರತದ ಬಗ್ಗೆ ಅದ್ಭುತವಾಗಿರತಕ್ಕಂತ ಕಲ್ಪನೆಯನ್ನು ಕಂಡರು ಜಗದ್ಗುರು ಭಾರತ ನಿರ್ಮಾಣ ಆಗಬೇಕು ಇದು ನನ್ನ ಆಶಯ ಜಗತ್ತಿನ ಎತ್ತರಕ್ಕೆ ಭಾರತಾಂಬೆ ಎದ್ದು ನಿಲ್ಲಬೇಕು ಜಗತ್ತಿನ ಎತ್ತರದಲ್ಲಿ ಭಾರತಾಂಬೆಯ ಗೌರವ ಮೊಳಗಬೇಕು ಆ ಮುಖಾಂತರವಾಗಿ ಜಗತ್ತೇ ಭಾರತಕ್ಕೆ ಮನಿಬೇಕು ಅನ್ನುವಂಥ ಆಕಾಶದೆತ್ತರದ ಸ್ವರವನ್ನು ಉದ್ಗರಿಸಿದರು ವಿವೇಕಾನಂದರ ಕನಸನ್ನು ನನಸು ಮಾಡಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ವಿವೇಕಾನಂದರ ಮಾತಿಗೆ ಬೆಲೆಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ಭಾರತವನ್ನು ಜಗತ್ತಿನ ಎತ್ತರಕ್ಕೆ ಏರಿಸಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಇವತ್ತು ಮಂಗಳೂರಿಗೆ ಬರ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಒಂದು ಕಡೆ ಇವತ್ತು ವಿವೇಕಾನಂದರು ಕಂಡಿರತಕ್ಕಂಥ ಆ ಜಗದ್ಗುರು ಭಾರತ ನಿರ್ಮಾಣ ಜಗತ್ತಿನ ಎತ್ತರಕ್ಕೆ ಭಾರತವನ್ನು ಕೊಂಡೊಯ್ದಿದ್ದಾರೆ ಹಾಗಾಗಿ ಇವತ್ತು ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿಯವರು ರಾಜಕಾರಣದ ಅವತಾರ ಪುರುಷನಾಗಿ ಎದ್ದು ನಿಂತಿದ್ದಾರೆ ಭಾರತಾಂಬೆಯನ್ನು ಎತ್ತರದ ಭಾರತಾಂಬೆಯ ಜಗದ್ಗುರು ಭಾರತ ನಿರ್ಮಾಣಕ್ಕೆ ಕಾರ್ಯವನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ರಾಜಕಾರಣದಲ್ಲಿ ಇವತ್ತು ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿಯವರು ರಾಮನಂತೆ ಆದರ್ಶ ಪುರುಷರಾಗಿದ್ದಾರೆ ನಮ್ಮ ಸಿದ್ದರಾಮಯ್ಯರು ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ರಾವಣಾಸುರನಾಗಿದ್ದಾರೆ ರಾವಣಾಸುರನಾಗಿದ್ದಾರೆ ಹಾಗಾಗಿ ಮುಂದಿನ ರಾಜಕಾರಣದಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಯಾರು ಬೇಕು ರಾಮ ಬೇಕಾ ರಾವಣ ಬೇಕಾ ರಾಮ ಬೇಕಾ ರಾವಣ ಬೇಕಾ ರಾಮ ಬೇಕಾ ರಾವಣ ಬೇಕಾ ಮಂಗಳೂರಿಗೆ ಅಮೃತ ಸಿಟಿ ಕೊಟ್ಟವರು ಯಾರು ಮಂಗಳೂರಿಗೆ ಅಮೃತ ಸಿಟಿ ಕೊಟ್ಟವರು ಯಾರು ಮಂಗಳೂರಿಗೆ ಸ್ಮಾರ್ಟ್ ಸಿಟಿ ಕೊಟ್ಟವರು ಯಾರು
मंगलूर के स्मार्ट सिटी यार मंगलूर के स्मार्ट सिटी यार विश्व दर्जे रैलवे निलान यार चतुष्पथ रस्ते यार सागर मालव यार मुद्रा दमकांतर कोट्यांतर अनुदान यार उज्ज्वल दमकांतर मन मन अस्त्र वलयार मन मन प्रधानमंत्री आशय मुखातर प्रधानमंत्री गृह निर्माण के कोटवर यार मंगलूर जिले हद्नार सवि कोटि रूपायर यार बंधु मंगलूर जिले हद्नार सवि कोटि रूपायर मुखातर नरेंद्र मोदी मंगलूर अभिवृद्धिया दृष्टिया हर कल वर्ष भारतीय जनता पार्टी के मंगलूर जन ऐन आशीर्वाद मादार आशीरवाद ऋणव तीरतक ऐकैक प्रधानमंत्री अब नरेंद्र मोदी बंधु नरेंद्र मोदी मंगलूर नगर के अमृत योजन स्मार्ट सिटी को बंगलूर बंगलूर चतुष्पथ रस्ते प्रारंभ आयु इवत रस्त कांक्रीटीकरण कार्य प्रारंभ आगदे मंगलूर पिवर्तने तेनाली बंधु इवत जिले शासक कांग्रेस मंत्री कांग्रेस सिद्धरामय्यू मंगलूर के हत्या भाग्यव को नाकु जन हिंदू कार्यकर्त कारणीभूतर यार सिद्धरामय्य सरकार सिद्धरामय्य बंधु नम सरकार बंद मेले हिंदी सरकार यद्यूरप सरकार इतक सदर्भली यह जिले के अद्भुत योजना को प्रति मंगलूर महानगर पालिके 300 कोटि रूपायर को दक्षिण कन्नड जिले एल नगर नगरोत्थान 5-5 कोटि रूपायर को स्वर्ण ग्राम मुखातर ग्रामोत्थान कनस यद्यूरपन रैत साल मेलव को मत मोदल बार रैतर परवा बजेट मंडने यार मुख्यमंत्री अब यद्यूरपुर बंधु यद्यूरपुर भाग्यलक्ष्मी योजना मुखातर संध्या सुरक्षा मुखातर अंगविकल के वेतन जास्ती मुखातर हालु करियतक ताई के बेंबल बेले अड़के बेगारे मत मोदल बार बेंबल बेल को मुख्यमंत्री यार अब यद्यूरप बंधु यद्यूरप राज्य जिले अड़के बेगार परवा निवत अद्भुत पिवर्तन गाड़िया बीसतक सदर्भली इवत इडी भारतीय जनता पार्टिया गाड़ी दक्षिण कन्नड जिले मुल्ता है नान तटबल नाड़ी चुनाव एंटू अभ्यर्थी भारतीय जनता पार्टी अभ्यर्थी विजयोत्सव आचरण मातर कारण कल 5 वर्ष कांग्रेस भ्रष्टाचार राज्य नक रैतर आत्महत्ये यह राज्य नक हिंदू कार्यकर्तर धारण हत्ये हिंदू समाज वाड़ीरतक सिद्धरामय्यर वाड़ नीति अहिंदद जाति जाति वाड़ीरतक सिद्धरामय्यर नीति मत धर्म हेसर वीरशैव लिंगायत अतक समाज वाड़ीरतकवर नीति मूढ़ नंबिक हेसर नम मठ मंदिर बलिकोड़क सिद्धरामय्यर योचने बंधु मुंदिन दिन सिद्धरामय्य सरकार बंद दक्षिण कन्नड जिले वे वो कलुटिकोल नड़ीय कलुटिकोल नड़ीय गुड़गन कोल नड़ीये भूत आराधने नड़यद रीतल नड़ीत योचने जिले वे वो हिंदू संस्कृति परंपरे उलिसुव कायक मूढ़ नंबिक नम देवस्थान मठ मंदिर हाकतक षड्यंतर सिद्धरामय्य सरकार नड़ीत टिप्पू जयंती हेसर हिंदू मुसलमान भावने केस कार्यव शाला मकल योजन प्रवास भाग्यव जाति हेसर वाड़ समाज ऐकीकरण समाजवादी चिंतन सिद्धरामय्यनवर पत्रकर्तर वाड़ अलसंख्याक पत्रकर्त के लैपटाप को मुखातर पत्रकर्तरूके तक कर्नाटक राज्य वड़क तंदक मुख्यमंत्री अब सिद्धरामय्य बंधु इवत हिंदू समाज नाशमस कार्यवत कर्नाटक पिवर्तन गाड़ी बीस जन योचने पिवर्तने बेको अदर नम नम ओटू नरेंद्र मोदी को नरेंद्र मोदी को मुखातर कर्नाटक यद्यूरप सरकार बरु यद्यूरप मुख्यमंत्री आगे अतक आशयद जन मुदे बंद नानु 8 क्षेत्र प्रवासमी बंदे
8 क्षेत्र अद्भुत बेंबल भारतीय जनता पार्टी के सिक्किदे इवत्तु इल्लि सेरिरतक्क जनसागर कंडाग ननगोंदु नेनपु बरुत्ते 2014 फेब्रवरी 14 तारीख नरेंद्र मोदी और गुजरात मुख्यमंत्री देश प्रधानमंत्री अभ्यर्थिया ने कालीटू आवत् लक्ष लक्ष संख्य रीति जन स्वागत लोकसभा बेबल बंद को अद्भुत संसद आय्के जन आशीर्वाद मोदी बेबल इवत नन के मत आश्चर्य बंद मत सारी नरेंद्र मोदी बंदा आवत्गिंत संख्य जन सेर इवर संकल्प ऐन मोदी ना निम्म जोते मंगलूर जनते निम्म जोते मुंदिन चुनाव निम्म जोते सहकार एंटू स्थान ऐसी सदेश जन सगर को अदर निम्मली इे नान कई मुगद प्रार्थन इतना कालूंत मुटी नमस्कार निम्म बलिगे बंद काली गड्ड बीड़े समय इतक कार्यकर्ता देवर ना प्रार्थने इष्टे चुनाव इनक नाकु दिन परिश्रम हाकि मन मन तेरि मन मन तावर अरल मन मन तावर अरल मुखातर विधानसभा भारतीय जनता पार्टिया तावर अरल मुखातर मुख्यमंत्री यद्यूरपन आशीर्वाद नम एंटू अभ्यर्थि ऐसी अवंत प्रार्थन भारत माता की वंदे नरेंद्र मोदी की बोलो भारत माता की आत्मीय बंधु भाग्यवंत अंत करेसकोल्ती याकंद्रे कण्णु तुंबि बर्ता इदे हृदय तुंबि बर्ता इदे ई एरडु सभांगणगळु मेलमत्ते केळगिन सभांगणगळु हिंदियल्लि हेळबेकंद्रे चकाचक बर्चुका अंत हेळ्ता हिंदिनल्लि संपूर्णवागि तुंबिदे मत्ते ईगलू जन ओळगडे बर्ता इद्दारे इदु संदेश एनु अंत हेळिद्रे ಕಳೆದ 2 ತಿಂಗಳ ಹಿಂದೆ ಪರಿವರ್ತನೆಯ ಒಂದು ಸಂದೇಶದೊಂದಿಗೆ ರಾಜ್ಯಾದ್ಯಂತ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಯಡಿಯೂರಪ್ಪನವರು 224 ವಿಧಾನಸಭಾ ಕ್ಷೇತ್ರಗಳಿಗೆ ಪ್ರವಾಸ ಮಾಡಿದ್ರು ಇಡಿ ರಾಜ್ಯದಲ್ಲಿ ಪರಿವರ್ತನೆಯ ಬದಲಾವಣೆಯ ಗಾಳಿ ಬೀಸ್ತಾ ಇದೆ ಈ ಕಡಲ ತೀರದಲ್ಲಿ ಸಂಜೆಯ ಹೊತ್ತಿಗೆ ಸ್ವಚ್ಛವಾದ ಗಾಳಿ ಸಮುದ್ರದ ಈ ಕಡೆ ಬೀಸ್ತಾ ಇದ್ರೆ ಆ ರೀತಿಯಲ್ಲೇ ಒಂದು ಬದಲಾವಣೆಯ ಪರಿವರ್ತನೆಯ ಗಾಳಿ ಇಡಿ ಕರ್ನಾಟಕದಲ್ಲಿ ಬೀಸ್ತಾ ಇದೆ ಈ ರಾಜ್ಯ ಕಂಡಂತ ಅತ್ಯಂತ ಕೆಟ್ಟ ಸರ್ಕಾರವನ್ನು अत्यंत अहंकार सरकार इडी समाज वेदाड़े तम नीति सरकार समय एदर अद्ध देश कड़े 68 वर्ष साध्यवे साधन जगत मेचिक रीतल नम ने प्रधानमंत्री अद्वन आयोजने बंधु ಸನ್ಮಾನ್ಯ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರು ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿಗಳಾದ ಮೇಲೆ ಮೊದಲನೇ ಬಾರಿಗೆ ಮಂಗಳೂರು ನಗರಕ್ಕೆ ಭೇಟಿ ಕೊಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ 2 ತಿಂಗಳ ಹಿಂದೆ ಧರ್ಮಸ್ಥಳದ ಶ್ರೀ ಮಂಜುನಾಥನ ಕ್ಷೇತ್ರಕ್ಕೆ ಬಂದು ಆಶೀರ್ವಾದ ತಗೊಂಡು ಹೋಗಿದ್ರು ಮಂಜುನಾಥನ ದರ್ಶನ ಮಾಡಬೇಕಾದ್ರೆ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿ ಅವರು ಭಾರತ ಮಾತಾ ಕೀ ಅಬ್ ಇದರ್ ಕೆ ಲೋಗ್ ಲಗಾಯೆಂಗೆ ಬೋಲಿಯೆ ಭಾರತ ಮಾತಾ ಕೀ ಭಾರತ ಮಾತಾ ಕೀ बोलिए भारत माता की भारत माता की। अब एक बार मोदी का जयकारा लगाएंगे मोदी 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 भारत माता की भारत माता की भारत माता की। बोलो भारत माता की बोलो भारत माता की वंदे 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 सन्मान्य नरेंद्र मोदी अवरिगे सन्मान्य नरेंद्र मोदी अवरिगे
मोदी मोदी बंधु नावे बहुत हम निरीक्षण अपूर्व संदर्भ नम कण मुझे नम देश प्रधानमंत्री सन्मान्य नरेंद्र मोदी कड़ल तीरद मंगलूर के मोदलने बारी आगमें तमेल परवा अत्यंत हार्दिकवा मंगलूर के दक्षिण कन्नड जिले एंटू विधानसभा क्षेत्र परवा कोडगु जिले एरडु विधानसभा क्षेत्र परवा अत्यंत हार्दिकवा आत्मीय स्वागत इट्स ए ग्रेट ऑनर एंड ए प्रिविलेज रेस्पेक्टेड सर ऑन बिहाफ ऑफ पीपल ऑफ तमिलनाडु पीपल ऑफ कोस्टल पार्ट ऑफ कर्नाटक एंड पीपल ऑफ कोडगु आई एक्सटेंड यू ए वेरी वेरी हार्टी एंड वार्म वेलकम our people have been waiting for you all along and they have gathered in such a big number such a large number assuring that we will follow your footsteps we will be the harbinger of change in this post borders Karnataka on behalf of everyone present here I on behalf of the party extend you a very very hearty welcome ee sabhangane agamisidanta sanmanya narendra modi avarige ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಆತ್ಮೀಯತೆಯ ಪರವಾಗಿ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತ ಮಾಡಬೇಕು ಸನ್ಮಾನ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತ ನಾವು ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ಅಂದುಕೊಂಡಿದ್ದೇವೆ ಹಾಗಾಗಿ ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ನೆಚ್ಚಿನ ನಾಯಕರು ನಮ್ಮ ಹಿರಿಯ ಮಾರ್ಗದರ್ಶಕರ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ರುಕ್ಮಯ ಪೂಜಾರಿ ಅವರು ಶಾಲೆ ಸದಸ್ಯ ಅವರಿಗೆ ಸನ್ಮಾನ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತ ವಿನಂತಿ ಮಾಡುತ್ತೇನೆ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಅಂಗರವರು ಪೇಟ ಹೊದಿಸಿ ನಮ್ಮ ಗೌರವವನ್ನು ಸಮರ್ಪಣೆ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ ನಾನು ನಮ್ಮ ಜಿಲ್ಲೆಯ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು ಅಭ್ಯರ್ಥಿಗಳಾದ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಸಂಜೀವ ಮಟ್ಟಂದೂರು ಅವರು ಮಲ್ಲಿಗೆಯ ಹಾರ ಅರ್ಪಣೆ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತ ಹೇಳ್ತೇನೆ ಮೋದಿ ಅವರಿಗೆ ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲೆಯ ಅಡಿಕೆ ಬೆಳೆಗಾರರ ಬಗ್ಗೆ ವಿಶೇಷವಾದ ಪ್ರೀತಿ ಸುಪಾರಿಗೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಯಾವಾಗಲೂ ಭಾಷಣದಲ್ಲಿ ಹೇಳ್ತಾರೆ ನಳಿನ್ ಕುಮಾರ್ ಕಟೀಲ್ ಅವರು ಸುಪಾರಿಯಿಂದ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಮಾಡಿದಂತ ಮಾಲೆಯನ್ನ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ನೆಚ್ಚಿನ ಪ್ರಧಾನಿಗಳಿಗೆ ತೊಡಿಸಬೇಕು ಅಂತ ವಿನಂತಿ ಮಾಡ್ತಾ ಮಂಗಳೂರು ಮಹಾನಗರದಲ್ಲಿ ಇರುವಂತ ಮಹಾಲಸ ಆರ್ಟ್ ಸ್ಕೂಲ್ನ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿನಿ ಸೌಮ್ಯ ಅವರು ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಕಿನ್ನಾಳ ಕಲೆಯಲ್ಲಿ ಮಾಡಿದಂತ ತೆಂಕುತಿಟ್ಟಿನ ಗಂಡುಮಟ್ಟಿನ ಯಕ್ಷಗಾನ ಕಲೆಯ ಬಣ್ಣದ ವೇಷದ ಮುಖವರ್ಣಿಕೆಯನ್ನ ಒಂದು ಸ್ಮರಣಿಕೆಯಾಗಿ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಮೋದಿ ಅವರಿಗೆ ಕೊಡಬೇಕು ಅಂತ ವಿನಂತಿ ಮಾಡ್ತಾ ಜೊತೆಗೆ ಮೊನ್ನೆ ಉಡುಪಿಗೆ ಬಂದಾಗ ಉಡುಪಿಯ ಬಂಧುಗಳು ಬಡಗುತಿಟ್ಟಿನ ಆ ಒಂದು ಮುಖವರ್ಣಿಕೆಯನ್ನು ಅವರಿಗೆ ಸನ್ಮಾನ ಮಾಡಿದ ತೆಗೆದ ಫೋಟೋಗ್ರಾಫ್ ಅನ್ನು ಕೂಡ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಮೋದಿ ಅವರಿಗೆ ನೀಡಿದ್ದಾರೆ ಬಂಧುಗಳೇ प्रधानमंत्री जी ये जो आप उड़पी आए थे उस दिन खींचा हुआ एक फोटोग्राफ अपूर्व आड़वा हलवा नम इंडिया फोटोग्राफर
उड़पी समारंभ सदर्भली तेद भावचित मान्य प्रधानमंत्री समर्पण माता विशेषवा धर्मस्थल क्षेत्र मंजुनाथन सन्निधियों माता की, भारत माता की, श्री धर्मस्थल मंजुनाथ स्वामी लेना चरणों को एन भक्तिदा नमनोलो तुड़ुनाड़दा जनको लेगो एन प्रतिदा नमस्कार तुणुनाड़ना वीर सहोदर कोटी चन्नया राणी अब्बक्का समाज सुधारक श्री नारायण गुरु स्वातंत्र सेनानी कर्नाड सदाशिवराव एल्ला महिनियरिगे नन्न सादर नमनगळु ये आपका उमंग उत्साह मैं एयरपोर्ट से यहां आया पूरे रास्ते भर एक प्रकार से ह्यूमन चेन नहीं ह्यूमन वॉल में देख रहा था निम्ब उत्साह नोड़े क्यों ट्रांसलेशन नहीं करना है इतना प्यार ये आपका प्यार है ना मैं इसे ब्याज समेत लौटाऊंगा और विकास करके लौटाऊंगा भाइयों बहनों हर बार मैंगलोर ने मुझे इतना प्यार दिया है जब मैं लक्षद्वीप जा रहा था तो रात को करीब 12-1 बजे आया और मैं सोच रहा था कि सर्किट हाउस गवर्नमेंट गेस्ट हाउस में जाकर के सो जाऊंगा लेकिन आप लोग रात को 1 बजे एयरपोर्ट पर इतनी बड़ी तादाद में स्वागत करने के लिए आए थे और भाइयों बहनों आज भी मैं मैंगलोरु की उस मुलाकात की ओर कभी भूल नहीं सकता हूं और उसमें भी हमारे तुणुनाडु का मशहूर निरुडो से मुदे और सज्जी के बाजिल इसको तो कोई भूल नहीं सकता है भाइयों बहनों जिन पॉलिटिकल पंडितों को अभी भी कर्नाटक के चुनाव के संबंध में कोई आशंका हो
नतीजों के संबंध में कोई आशंका हो, अभी भी घिसी पीटी पीन उनके दिमाग में घुस गई हो कि हंग असेंबली बनेगी, हंग असेंबली बनेगी, वो जरा ये नजारा देखें, भारतीय जनता पार्टी की पूर्ण बहुमत वाली मजबूत सरकार कर्नाटक की जनता बनाए के रहेगी। और इसलिए पंद्रह मई के नतीजे ये निश्चित है, दीवार पर साफ साफ लिखा हुआ है, कर्नाटक की जनता के दिलों की आवाज से निकला है कि 15 मई को भारतीय जनता पार्टी की पूर्ण बहुमत वाली सरकार बनेगी बनेगी बनेगी। और इसलिए उन्होंने भी शुरू कर दिया है, उन्होंने भी चालू कर दिया है। मोदी ने ईवीएम खराब कर दी, ये हमें मोदी ने नहीं हराया, ईवीएम ने हरा दिया। जहां वो जीतते हैं वहां ईवीएम बहुत अच्छा होता है, जहां वो हारते हैं वो ईवीएम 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 के गीत गाना शुरू कर देते हैं। लेकिन भाइयों बहनों, 15 तारीख को कांग्रेस पार्टी को जो बहानेबाजी करनी हो करे, आपके 5 साल के पापों की सजा जनता देने वाली है। और सच्चा ईवीएम तो ये है, ये नजर करिए, ये जनता जनार्दन की एनर्जी, वी ये जनता जनार्दन में इलेक्टोरल में वैल्यू एडिशन, और एम ये जनता जनार्दन का विकास के लिए मोटिवेशन, ये है ईवीएम, ये ईवीएम दिखाई दे रहा है। और इसलिए भाइयों बहनों, अब कांग्रेस की बहानेबाजी चलने वाली नहीं है। और आप देखो तो जो लोग कभी पार्लियामेंट में 400-400 लोगों को लेकर के बैठे थे, पंचायत से पार्लियामेंट तक उन्हीं का झंडा फहरता था, देश के किसी कोने से कांग्रेस के खिलाफ आवाज नहीं उठती थी, लेकिन कांग्रेस का अहंकार 7वें आसमान पर पहुंच गया, कर्नाटक कांग्रेस का सरकार का अहंकार 7वें आसमान पर पहुंच गया, मुख्यमंत्री मंत्री जनता जनार्दन की परवाह तक करने को तैयार नहीं थे, और परिणाम यह आया है, एक के बाद एक कांग्रेस के सारे किले ढह गए, कुछ नहीं बचा। महाराष्ट्र उनके हाथ से निकल गया, गोवा गया, मध्य प्रदेश गया, राजस्थान गया, छत्तीसगढ़ गया, उत्तराखंड गया, हिमाचल गया, नॉर्थ ईस्ट गया, त्रिपुरा गया, कुछ बचा है क्या? अब कर्नाटक की बारी है कि नहीं है, बारी है कि नहीं है, जाना तय है कि नहीं है? ये कांग्रेस पार्टी बिना पानी को मछली तड़पती है वैसे तड़पती है। लोकतंत्र में जनता जनार्दन सर्वोपरि होता है,
ये परिवारवाद, वंशवाद, ये अहंकार लोकतंत्र में किसी को भी स्वीकार नहीं करता है। ये कांग्रेस जरा लिख करके रख ले। भाइयों बहनों, एक के बाद एक चुनाव के कारण और कांग्रेस इतनी बौखला गई है, आपा खो बैठी है, और इसलिए मानसिक संतुलन भी बचा है कि नहीं बचा है, ये डॉक्टरों के लिए जांच का विषय बन गया है। आप देखिए, सर्जिकल स्ट्राइक हो, सेना पे सवाल उठा दो, चुनाव हार जाओ, ईवीएम पर सवाल उठा दो, चुनाव आयोग पर सवाल उठा दो, रिजर्व बैंक पर सवाल उठा दो, हर संस्था पर, हर सब सब व्यवस्था पर, संसद में कानून पारित हो, संसद की मजाक उड़ाया करो। भाइयों बहनों, देश में 50-60 साल तक लगातार सत्ता में रही हुई कांग्रेस सारी जिम्मेवारियों का उनको अब कुछ अता पता ही नहीं है। कैसा हो गया कांग्रेस का हाल? भाइयों बहनों, जिसके भी दिल में कर्नाटक के भविष्य की चिंता है, जिसके भी दिल में कर्नाटक के युवाओं के भाग्य का निर्णय करना है, जिसके भी दिल में कर्नाटक के सामान्य मानवी की सुरक्षा की चिंता है, ऐसा कोई भी समझदार नागरिक अब कांग्रेस को मरते दम तक स्वीकार नहीं करेगा। ऐसे पाप कांग्रेस ने किए। भाइयों बहनों, कांग्रेस की हालत तो ऐसी है, हम स्वच्छता अभियान करें, मुझे बताइए भाइयों बहनों, क्या स्वच्छता अभियान ये विरोध करने जैसा विषय है क्या? मजाक उड़ाने का विषय है क्या? उन्होंने स्वच्छता अभियान का विरोध किया। आप मुझे बताइए, हमारी माताएं बहनें खुले में शौचालय के लिए जाना पड़ता है, क्या इन मां बहनों को इज्जत मिले इसलिए शौचालय बनाना चाहिए कि नहीं बनाना चाहिए? अगर मैं शौचालय बनाने की बात करता हूं वो मेरी मजाक उड़ाते हैं, अगर मैं लाल किले से शौचालय की बात करता हूं तो वो कहते हैं क्या लाल किले पर से देश का प्रधानमंत्री शौचालय पे भाषण करता है? करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? गरीब आदमी की समस्याओं का समाधान करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? अगर मैं योगा की बात करूं, लोगों को कहूं योग करो, स्वास्थ्य के लिए योग बिना खर्चे का काम है, उसमें भी उनको तकलीफ, योग का भी विरोध करते हैं, मजाक उड़ाते हैं। यानी उन्होंने तय किया है किसी भी चीज की मेरिट में जाना ही नहीं, आंख बंद करके मोदी शब्द सुना नहीं कि एकदम से विरोध करना नहीं, ये उनका स्वभाव हो गया है। भाइयों बहनों, आर्थिक सुधारों पर विरोध, बेईमानों पर नकेल कसूं विरोध, नोटबंदी से तो अभी भी उभर करके नहीं आए हैं, रो रहे हैं नोटबंदी क्यों की, नोटबंदी क्यों की। आपको मालूम है ना, नोटबंदी के बाद यहां कैसे कैसे कांग्रेस के दिग्गजों के हाथ से नोटों के बंडल निकले थे, और इसलिए अभी भी वो गुस्सा उनका जाता नहीं है। लेकिन भाइयों बहनों, मैं तय करके बैठा हूं, जिन्होंने गरीबों का लूटा है उन्हें गरीबों को लौटा के रहूंगा। भाइयों बहनों,
अब कांग्रेस पार्टी उसके पास मोदी विरोध के सिवाय कोई एजेंडा नहीं बचा है। आए दिन 2400 घंटे मोदी का विरोध, मोदी देश में रहे तो भी विरोध, देश के किसी राज्य में जाए तो भी विरोध, मोदी विदेश जाए तो भी विरोध। आप कुछ भी करो जिसके साथ मोदी जुड़ा, बस इनकी नींद हराम हो जाती है। भाइयों बहनों, अब दुनिया की संस्थाएं, वर्ल्ड बैंक हो, IMF हो, क्रेडिट रेटिंग एजेंसी हो, वो भारत की वाहवाही कर रही हैं। आजकल दुनिया की एजेंसियां भारत की वाहवाही करें तो ये लोग क्या बोलते हैं, मोदी ने इनको भी खरीद कर लिया है। भाइयों बहनों, अगर मोदी खरीद करने के लिए निकलेगा ना, तो सबसे पहला बिकाऊ माल आप ही के यहां पड़ा है, आप ही को खरीद लेगा। मुझे दुनिया में जाने की जरूरत नहीं है, मैं दिल जितना हूं मैं खरीद बेच करने वाला इंसान नहीं हूं, मैं कठोर परिश्रम करता हूं और सिर्फ हिंदुस्तान के लिए काम करता हूं, अपने लिए नहीं करता हूं। कांग्रेस में परिवार ही सब कुछ है, हर कोई एक परिवार के लिए लगा है, मेरे लिए भी एक परिवार है, ये 125 करोड़ देशवासी, यही मेरा परिवार है। मैं भी लगा हूं 125 करोड़ के मेरे परिवार के लिए, और वो लगे हैं अपने परिवार के लिए। देश की जनता को तय करना है कि खुद के परिवार के लिए जीने मरने वाले लोगों के लिए देश बलि चढ़ेगा कि देश के लिए मर मिटने वाले लोगों के साथ देश खड़ा रहेगा, इसका निर्णय हो रहा है। भाइयों भाइयों बहनों, कांग्रेस पार्टी मोदी के ही पीछे पड़ी ऐसा नहीं है, इस परिवार को जिस जिस से खतरा पैदा हुआ सबके साथ इन्होंने यही किया है। सरदार वल्लभ भाई पटेल के साथ क्या किया, सुभाष चंद्र बोस के साथ क्या किया, लाल बहादुर शास्त्री का क्या हाल हुआ, अरे राजगोपालाचारी जी का क्या हाल हुआ, अरे निजलिंगप्पा जी का क्या हाल करके रखा। भाइयों बहनों, अगर इतिहास के पन्नों को देखेंगे, एक परिवार की इच्छा के खातिर देश के दिग्गजों को भी किनारे कर दिया गया, ये इस पार्टी की राजनीति है। और इसलिए भाइयों बहनों, और इस परिवारवाद के खिलाफ अगर किसी ने आवाज उठाई थी तो कर्नाटका के वरिष्ठ नेता श्रीमान देवराज अर्श ने उठाई थी। कांग्रेस ने उनको भुला दिया, लेकिन ये परिवार याद करें, इंदिरा जी को चिकमंगलूर से जिताना अगर देवराज अर्श न होते तो वो पार्लियामेंट तक पहुंच नहीं पाती। ये कर्ज आपका इस कर्नाटका के ऊपर है, क्या दिया आपने कर्नाटका को। और भाइयों बहनों, जब देवराज अर्श जी ने मां के बाद बेटे को सरकार बनाने के लिए मौका देने के बाद का विरोध किया, उनको निकाल दिया गया। भाइयों बहनों, वीरेंद्र पाटिल सम्माननीय नाम यहां का, एयरपोर्ट पर राजीव गांधी ने तय कर लिया, उनकी सरकार, उनकी पार्टी, उनका बहुमत, राष्ट्रपति शासन लगा करके वीरेंद्र पाटिल को घर भेज दिया। क्यों, एक परिवार अगर उसके खिलाफ आवाज उठाई तो गए। और इसलिए भाइयों बहनों, लोकतंत्र में ये वंशवाद परिवारवाद एक बहुत बड़ा खतरा है। और इसलिए भाइयों बहनों,
जब मैं ये परिवार का कच्चा चिट्ठा खोलता हूं तो उनका जो इकोसिस्टम है उनके पेट में मरोड़ाना शुरू हो जाता है। चारों तरफ से टूट पड़ते हैं कि मोदी ऐसा बोला, मोदी वैसा बोला। अरे मोदी सच बोला और सच सहने की आपकी ताकत नहीं है और इसलिए बौखला जाते हो। लाख कोशिश करो आप सच्चाई को कभी मिटा नहीं पाओगे, ये मान करके चलो। और इसलिए भाइयों बहनों, कितने ही झूठ फैलाए जाए, कितने ही मनगढ़ंत बातें कही जाए, देश की जनता सब कुछ जानती है। और इसलिए भाइयों बहनों, आपके प्यार के लिए मैं आपका आभारी हूं। औरों को भी सुनने दीजिए भाइयों बहनों, जहां पर परिवारों को संभालने की राजनीति चलती है वहां पर माफियाओं को पनपने का बहुत बड़ा अवसर मिल जाता है, क्योंकि फिर वो ऐसी ताकतों पर डिपेंडेंट हो जाते हैं। और इसी का कारण है आज कर्नाटका में पहले तो चर्चा होती थी शराब माफिया की, शिक्षा माफिया की, लेकिन वर्तमान में तो एक ऐसी सरकार यहां बैठी है कि वो दायरा इतना बड़ा कि अब साथ साथ शराब माफिया, शिक्षा माफिया, इनके साथ भू माफिया, रेत माफिया, खदान माफिया, केबल माफिया, ट्रांसफर पोस्टिंग माफिया, न जाने दलालों के हवाले ही सारी व्यवस्था माफियाओं के साहस हाथ में सारी व्यवस्था देखी है। भाइयों बहनों, आज मैंगलुरु के किसी सामान्य परिवार को घर बनाना हो, अरे घर में रिपेयरिंग करना हो, और अगर वो एक थैला भर रेत खरीदने जाए तो उसको 10 जगह पे चक्कर काट करके इन माफियाओं की शरण जाना पड़ता है, तब उसको रेत का एक थैला मिलता है। ये हाल इन्होंने करके रखा है। और इसलिए भाइयों बहनों, अब इनके लिए परेशानी है, भ्रष्टाचार के द्वारा कमाई के सारे रास्ते 12 तारीख को कर्नाटक की जनता कमल के निशान पर बटन दबा करके इनकी सारी दुकानों को ताला लगाने वाली है और इसलिए बौखलाए हुए हैं। लेकिन भाइयों बहनों, मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं, मैं बेंगलुरु की जनता से कहना चाहता हूं, इस इलाके के लोगों से कहना चाहता हूं, जरा कोई बताएं संप्रदाय के आधार पर किस पर केस चलेगा, किस पर केस नहीं चलेगा, कौन जेल में रहेगा, कौन जेल से बाहर निकलेगा, ये संप्रदाय के तराजू से तोला जाएगा कि कानून व्यवस्था से तोला जाएगा। भाइयों बहनों, कभी हिंदुस्तान में अपराध का भी सांप्रदायिकरण किया हो तो सिर्फ और सिर्फ एक कर्नाटक की वर्तमान सरकार ने किया है। भाइयों, इस इलाके में भारतीय जनता पार्टी के होनहार कार्यकर्ताओं को मौत के घाट उतार दिया गया, 2 दर्जन से ज्यादा हमारे साथियों को मार दिया गया, राजनीतिक विचारों में सहमति न होने के कारण इतनी बड़ी सजा, ये लोकतंत्र है? मुख्यमंत्री जी,
12 तारीख को कर्नाटक की जनता आपके पापों की सजा देने वाली है। और मैं उन परिवारों को भी कहना चाहता हूं, आपके परिवार जनों में जिसकी भी हत्या हुई है 15 तारीख के बाद देख लीजिए, कानून इन लोगों को सजा दे करके रहेगा, कोई बचने वाला कानून कानून का काम करेगा। और इसलिए भाइयों बहनों, हमारा काम देश के हर सामान्य के सामान्य व्यक्ति का सशक्तिकरण करना, एम्पावरमेंट ऑफ पीपल, इसी पर बल देकर के हम काम करने वाले लोग हैं। गरीब हो, दलित हो, पिछड़े हो, वंचित हो, शोषित हो, आदिवासी हो, इनकी भलाई के लिए हम काम करते हैं। और जिस दिन चुनाव के बाद 2014 में पार्लियामेंट के सेंट्रल हॉल में नरेंद्र मोदी जैसे एक सामान्य व्यक्ति को नेता के लिए चुन लिया गया, देश का प्रधानमंत्री बनने के लिए सबने मिलकर के मेरे नाम का निर्णय किया, और उस दिन मैंने भाषण में कहा था कि मेरी सरकार विकास के लिए प्रतिबद्ध है, मेरी सरकार समाज के आखिरी इंसान के कल्याण के लिए प्रतिबद्ध है, मेरी सरकार गरीबों को समर्पित है। और हमारी सारी योजनाएं देख लीजिए, उन्होंने गरीबों के नाम पर बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया था, लेकिन बिंद्रा जी के जाने के बाद भी कभी गरीब को बैंक के दरवाजे तक जाने का अवसर नहीं मिला था। ये हमने प्रधानमंत्री जनधन योजना करके 30 करोड़ से ज्यादा गरीब परिवारों का बैंक का खाता खुलवाया और आज अर्थव्यवस्था की मुख्य धारा में ले आए। भाइयों बहनों, आज मेरे इन गरीबों ने 80-90 हजार करोड़ रुपए की बचत की है, वो उनके बच्चों के काम आने वाली है। अगर ये बैंक के खाते न होते तो पैसे आते चले जाते, कभी मेरे गरीब परिवार को पता तक न चलता कि इन पैसों का क्या महत्व है। हमने वो ताकत देने का काम किया है। भाइयों बहनों, हमने 2022 देश की आजादी के 75 साल, हिंदुस्तान के अंदर एक भी परिवार ऐसा ना हो जिसका अपना खुद का घर न हो, ये बीड़ा उठाया है। आप मुझे बताइए, गरीब से गरीब को भी रहने का घर मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए? पूरी ताकत से बताइए, मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए? क्या ये काम सरकार ने करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? लेकिन भाइयों बहनों, ये हमारे कर्नाटका में 1,58,000 घर बनाने हैं, मार्च महीने तक बनाने हैं। सरकार ने 900 करोड़ रुपया तक के पैसे दे दिए भारत सरकार ने, लेकिन जिसमें मलाई न हो, जिसमें मोदी की नजर हो, जिसका मोदी हिसाब मांगता हो, उस काम को कर्नाटक की सरकार को करने में कोई रुचि नहीं, क्योंकि जो करना चाहिए वो होता नहीं है। और इसलिए 1,58,000 मकान बड़ी मुश्किल से 30,000 पर पहुंच रहा है, इतना सारा काम बाकी छोड़ा है। भाइयों बहनों, जो गरीबों के लिए पैसे हैं, गरीबों को घर की जरूरत है, सरकार की योजना है, लेकिन जो सरकार सोई पड़ी है, ऐसी सरकार को एक दिन भी रहने का अधिकार है? ऐसी सरकार को रहने का अधिकार है? 12 तारीख को इसको निकालना चाहिए कि नहीं निकालना चाहिए? उनको सजा देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए? भाइयों बहनों, हमारी माताएं बहनें, ये कांग्रेस पार्टी की सोचने की मर्यादाएं देखिए। 2013-14 याद कीजिए, जब पार्लियामेंट का चुनाव था तो उस चुनाव में कांग्रेस पार्टी इस मुद्दे पर बहस कर रही थी कि गैस के सिलेंडर एक साल में 9 सिलेंडर मिलने चाहिए कि 12 सिलेंडर मिलने चाहिए।
इस पर चर्चा कर रहे थे और लोगों को कहा कि अगर हमें वोट दोगे, हमारी सरकार बनाओगे, तो हम आपको 12 सिलेंडर देंगे। अब बताइए ये कल्पना दारिद्र है कि नहीं है? ये हिंदुस्तान की जनता को समझते क्या है जी? उनका अहंकार कहां पहुंचा है तभी जाकर के ऐसी बातें करते हैं। हम सरकार में आए, हमने तय किया जो गरीब माताएं लकड़ी का चूल्हा जलाकर धुएं में जिंदगी बिताती हैं, एक दिन में गरीब मां लकड़ी का चूल्हा जला करके खाना पकाती है, 400 सिगरेट जितना धुआं उसके शरीर में जाता है, और जो घर में बच्चे खेलते हैं उनकी भी तबीयत को बहुत बड़ा नुकसान होता है। हमने फैसला किया कि हम गरीब से गरीब परिवार को भी मुफ्त में गैस सिलेंडर कनेक्शन देंगे और मेरी माताओं बहनों को इस मुसीबत से मुक्ति दिलाएंगे। भाइयों बहनों, इस देश में अब तक हम भारत में कुल परिवार है 25 करोड़, कुल घर है 25 करोड़, जनसंख्या है 125 करोड़, उसमें से 4 करोड़ परिवारों को हमने आने के बाद उज्ज्वला योजना के तहत मुफ्त में गैस कनेक्शन दे दिए। भाइयों बहनों, उनके घर में गैस का चूल्हा पहुंच गया। कौन कहता है कि देश के सामान्य मानवीय की भलाई का काम नहीं हो सकता है? भाइयों बहनों, हमने डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम शुरू की। पहले सरकारी खजाने से पैसे निकलते थे और कांग्रेस के नेता, उनके पूज्य पिताश्री श्रीमान राजीव गांधी ने कहा था कि दिल्ली से 1 रुपया निकलता है, गांव जाते जाते 15 पैसे हो जाता है। जरा मैं पूछने चाहता हूं, तब तो पंचायत से लेकर के पार्लियामेंट तक कांग्रेस ही कांग्रेस थी, कोई पार्टी दूसरी नामो निशान नहीं था। उस समय ये रुपया निकलता था, घिसता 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 15 पैसे हो जाता था। ये कौन सा पंजा था जो रुपये को घिस करके 15 पैसा बना देता था? ये कांग्रेस पार्टी जवाब दे। भाइयों बहनों, ये कांग्रेस की व्यवस्था थी कि रुपये से 15 पैसा पहुंचे, 85 पैसों का खेल लोगों के जेब में चला जाए, दलालों के पास चला जाए, माफियाओं के पास चला जाए। हमने डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर इस पर बल दिया और उसका परिणाम यह हुआ, जो लाभार्थी थे, किसी को विडो पेंशन हो, किसी को ओल्ड एज पेंशन हो, किसी नौजवानों को स्कॉलरशिप का मसला हो, दलितों को सुविधाओं का मसला हो, दिव्यांगजनों को व्यवस्थाएं देने का काम हो, सारी चीजें हमने सीधी बैंक खाते में जमा करना शुरू किया, आधार के साथ उनका वेरिफिकेशन किया, और परिणाम क्या आया मालूम है? लाखों की तादाद में ऐसे नाम पाए गए जो इंसान कभी पैदा ही नहीं हुआ लेकिन सरकारी दफ्तर में पैसे कमा रहा था। भाइयों बहनों, इसके कारण जब कांग्रेस की सरकार थी, यूपीए की सरकार थी, देश के अखबार भरे पड़े रहते थे, आज इतना गया इतना गया, कोयले में इतना गया, 2G में इतना गया, यही खबरें आती थी। मोदी की सरकार बनने के बाद खबर ये आ रही है कितने आए, तब खबर आती थी कितने गए, आज खबर आ रही है कितने आए। और भाइयों बहनों, ये डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के कारण देश की जनता के हक का 80,000 करोड़ रुपया से ज्यादा, कल्पना कीजिए 80,000 करोड़ रुपए से ज्यादा
जो चोर लुटेरे लूट लेते थे वो सारे के सारे पैसे बच गए, सरकार की तिजोरी में रह गए और वो आज गरीबों की कल्याण के लिए काम आ रहे हैं। भाइयों, अगर हिम्मत हो और कोई स्वार्थ न हो तो निर्णय किए जा सकते हैं, परिणाम भी लाया जा सकता है और हमारी सरकार ने ला करके दिखाया है। भाइयों बहनों, हमारा मिशन है सुरक्षित कर्नाटक। भाइयों बहनों, बेटियों पर जिस प्रकार की खबरें आ रही हैं, और मैंने एक बार लाल किले से कहा था कि बेटी अगर घर से देर आए तो पूरा परिवार पूछता है कि कहां गई थी, अगर टेलीफोन पे बात कर रही है तो मां जाकर के पूछती किससे बात कर रही हो। और मैंने लाल किले से कहा था कि समाज को अपनी सोच बदलनी पड़ेगी, बेटियों को तो बहुत पूछ लिया, अब समय की मांग है जरा बेटों को पूछो कहां गए थे, क्यों देर से आए, कौन दोस्त है। जब तक हम समाज में भाइयों बहनों एक तरफ ये जरूरी है तो दूसरी तरफ जो राक्षसी मनोवृत्ति से हमारी बेटियों के साथ जुल्म करते हैं, हमने अभी अभी कानून बनाया है, पिछले हफ्ते कानून बनाया है, अब इन छोटी छोटी बालिकाओं के साथ जुल्म करने वालों को फांसी के फंदे पर चढ़ा दिया जाएगा। भाइयों बहनों, कोई मुझे बताएं, जो लोग नारी सम्मान की बात करते हैं, जो लोग स्त्री स्वतंत्रता की बात करते हैं, जो लोग एम्पावरमेंट ऑफ विमेन की बात करते हैं, मैं कांग्रेस पार्टी को पूछना चाहता हूं, क्या सच्चाई नहीं है कि तीन तलाक के कारण देश की हमारी मुस्लिम बहनों के साथ जुल्म नहीं हो रहा है क्या? व्हाट्सएप पर तलाक देकर के उन बेटियों को बेसहारा नहीं कर दिया जाता है? क्या वो मुसलमान है इसलिए वोट बैंक की राजनीति के खातिर उन महिलाओं को उनका हक मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए? तीन तलाक से इन माताओं बहनों को मुक्ति देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए? भाइयों बहनों, जब राजीव गांधी थे तब देश की मुस्लिम महिलाओं को सुरक्षा का एक अवसर आया था, लेकिन वोट बैंक की राजनीति के खातर, सत्ता सुख का महत्मय के खातर उन्होंने पार्लियामेंट में निर्णय बदल दिया और देश की मुस्लिम माताओं बहनों को इस तीन तलाक के सहारे उनको छोड़ दिया। आपने बीच में टीवी में देखा होगा, हिंदुस्तान के हर कोने से मुस्लिम बेटियां टीवी पर आकर के रो रही थी, छोटे छोटे बच्चों को लेकर के रो रही थी कि 20 साल के बाद, 10 साल के बाद, 5 साल के बाद मुझे घर से निकाल दिया गया। भाइयों बहनों, हम कानून लाए, तीन तलाक को अवैधानिक घोषित करने का हम कानून लाए, पार्लियामेंट पर तो हमारा बहुमत है, हमने मुस्लिम माताओं की रक्षा के लिए कानून पास किया, लेकिन राज्यसभा में हमारा बहुमत नहीं है, ये कांग्रेस के लोगों ने राज्यसभा में उसको अटका दिया। भाइयों बहनों, मुझे बताइए, ये नारी विरोधी लोग है कि नहीं है? ये नारी विरोधी है कि नहीं है? ये महिलाओं का अपमान करने वाले है कि नहीं है? महिलाओं के सम्मान के लिए काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? तीन तलाक का कानून बनकर के महिलाओं को रक्षा देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए? अगर ये काम मैं करता हूं तो वो वोट की राजनीति करने लग जाते हैं। भाइयों बहनों, ऐसा कर करके देश का कभी भला होने वाला नहीं है। भाइयों बहनों,
हम कर्नाटक का एक कोस्टल एरिया, हमारे मंगलुरु का समुद्री तट, विकास की कितनी संभावनाएं हैं। लेकिन भाइयों बहनों, पुरानी सरकारों को इसकी परवाह नहीं थी। हमने ब्लू रिवॉल्यूशन का बुड़ा उठाया है और हमने व्यापार के लिए पोर्ट का निर्माण, सागरमाला योजना का निर्माण, लाखों करोड़ रुपयों का खर्च करके हमारे देश के समुद्री तट का पोर्टलेट डेवलपमेंट का बड़ा बीड़ा उठाया है और जिसका लाभ हमारे इस मंगलुरु को मिलने वाला है और उसका फायदा होने वाला है। हम नेशनल हाईवे को हमारे इन समुद्री तट के साथ जोड़ना चाहते हैं ताकि सामुद्रिक व्यापार में एक नई ताकत आ जाए। भाइयों, कोस्टल कर्नाटका में 8 पोर्ट्स उसकी कैपेसिटी एक्सपांड करने की योजना बन रही है। 3,000 करोड़ रुपए की लागत से 300 टन की क्षमता 2025 तक बढ़ाने का लक्ष्य लेकर के आज हमारी सरकार काम कर रही है। बेलीकेरी में एक नया पोर्ट बनाने की योजना आगे बढ़ रही है। भाइयों बहनों, हजारों करोड़ रुपए के 50 प्रोजेक्ट अकेले इस पट्टी पर करने की दिशा में हमारी सरकार काम कर रही है। मछुआरों की जिंदगी बदलने के लिए, उनको सुरक्षा देने के लिए हमने अनेक अहम कदम उठाए हैं और हमने 4 फिशिंग हार्बर्स उस पर भी काम कर रहे हैं और सरकार मछुआरों को डीप सी में जाने के लिए बोट खरीदने के लिए उदारता से आर्थिक मदद करने की दिशा में भी काम कर रही है। और इसलिए मेरे भाइयों बहनों, हमें कोस्टल विकास के लिए काम करना है। सुपारी, हिंदुस्तान में जो सुपारी पैदा होती है आधी सुपारी अकेले कर्नाटक में होती है और यह कांग्रेस सरकार कोर्ट में जाकर के एफिडेविट की थी यूपीए ने कि सुपारी शरीर के लिए हानि करता है। भाइयों बहनों, जब किसानों ने आवाज उठाई तो कांग्रेस पार्टी को यू टर्न करने के लिए मजबूर होना पड़ा था। मैं मेरे किसान भाइयों को विश्वास देना चाहता हूं, सुपारी की खेती करने वाले किसानों को विश्वास देना चाहता हूं। येदुरप्पा किसान का बेटा है, येदुरप्पा जी के नेतृत्व में किसानों के हितों की रक्षा करने में भारतीय जनता पार्टी की सरकार कभी भी पीछे नहीं हटेगी, ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूं। भाइयों बहनों, मुझे आज जब मंगलुरु आया हूं तो मैं एक बात का भी उल्लेख करना चाहता हूं। इसी धरती पर पला बड़ा एक आर्टिस्ट की मैं प्रशंसा करना चाहता हूं। मंगलुरु में करण आचार्य, ये करण आचार्य ने हनुमान जी की जो तस्वीर बनाई, उस हनुमान जी की तस्वीर की देश भर में गुंज उठी, देश भर में उसकी चर्चा हुई और वो बहुत प्रशंसनीय है। और मैंने देखा कि देश भर के टीवी वाले करण आचार्य का इंटरव्यू लेने के लिए कतार लगा करके खड़े हो गए। ये उसकी कला की ताकत थी, उसकी कल्पना शक्ति की ताकत थी। ये मंगलुरु का गर्व है भाइयों बहनों। लेकिन जिनको पेट में दर्द होता है, उन्होंने करण आचार्य जैसे कलाकार के हनुमान जी की तस्वीर को भी विवादों में घसीट दिया और ये कांग्रेस का जो इकोसिस्टम है वो पूरी तरह उसको बदनाम करने में लग पड़ा। भाइयों बहनों, ऐसी मानसिकता वाले लोग जो करण आचार्य की कला को सहन नहीं कर सकते, उनके जहन में लोकतंत्र होने का कोई सबूत नहीं मिल रहा है भाइयों। और इसलिए मैं कहता हूं, ऐसी कांग्रेस पार्टी को अब कर्नाटका के अंदर एक दिन काम करने का हक नहीं है। और इसलिए मैं आपसे आग्रह करता हूं कि आप मेरे भाइयों बहनों, घर घर जाइए, एक एक परिवार को तैयार कीजिए, 12 मई को सबको पोलिंग बूथ लेकर के जाइए। एक नई आजादी का उत्सव मिल रहा है, उस तरह मतदान का अभियान चलाइए, ऐतिहासिक मतदान कीजिए
और चुन चुन करके कांग्रेस को साफ कर दीजिए भाइयों बहनों। 12 मई को कमल के फूल पर बटन दबा करके येडियुरप्पा के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की पूर्ण बहुमत वाली सरकार बनानी है। जब कांग्रेस पार्टी की हार निश्चित हो जाती है तब उनकी इकोसिस्टम चिल्लाने लगती है, हंग असेंबली, हंग असेंबली, हंग असेंबली। देखिए भाइयों बहनों, ये मतदाताओं को निराश करने का कांग्रेस का षड्यंत्र है। कर्नाटका में कोई हंग असेंबली नहीं आ रही है, कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी की पूर्ण बहुमत वाली सरकार आ रही है। और आपने देखा होगा जितने सर्वे आए हैं, सारे सर्वे में साफ है कि कांग्रेस को हरा सकती है तो सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी हरा सकती है। ये जेडीएस तो तीसरे मुद्दे पर दूर दूर खड़ी है भाइयों, ये जेडीएस किसी भी हालत में कांग्रेस का विकल्प नहीं बन सकती। और इसलिए मैं चाहता हूं 12 तारीख को कर्नाटका के उज्जवल भविष्य के लिए और मुझे दिल्ली से आपके लिए कुछ करने का मौका मिले, मेरे दिल में जो आपके लिए कुछ करने का इरादा है उसके लिए अवसर मिले, इसलिए मैं चाहता हूं कर्नाटक में पूर्ण बहुमत वाली बीजेपी की सरकार बनाइए। और इसलिए भाइयों बहनों, बन्नी एलरू कैजोडी सी सरकार बदली सी, सरकार बदली सी बीजेपी गेली सी, सरकार बदली सी पूरी ताकत से दोनों हाथ ऊपर करके जवाब दीजिए, सरकार बदली सी, सरकार बदली सी, सरकार बदली सी, सरकार बदली सी, स्वच्छ।